Hello students, today in this video we are going to read chapter 6, Expert Detectives, which was composed by Sharda Dwivedi. The story has many characters and three of them are children, the narrator, his younger brother Nishad and his sister Maya, and they become expert detective. Maya and Nishad become expert detectives and their mother is a doctor with a clinic, and Mr. Nath, who is the main important character who live in Shankar's house, is under her mother's treatment. And Ramesh, who is a man who takes tea, meals from the restaurant to Nath's room, and Nath pay cash and also tips to the bearer well. So children, both of them, Maya and Nishad, go ahead to collect all the information regarding Mr. Nath, and they think that Mr. Nath is a mysterious person. He may be a criminal. So, and he has no friend there. Nishad has a bit sympathy for Nath, so he approach in this case is sensible. And the narrator is shown that Mr. Nath is an escape crooked or a criminal. So all of them try to collect all the important facts regarding Mr. Nath. So he wants to discover the truth. Nishad and Maya also want to discover the truth, and he collects a lots of information in the case, and he got a ready answers to all the doubts. So he thinks that Mr. Nath is a rich man, but he has perhaps lots of money in his trunk. He observed everything related to Mr. Nath. He observed his dark scars on his face. He observed who came to his house to give him food. So all these things they were detecting about Mr. Nath. So in the part first, we got to know that how these two children collect all the information to Mr. Nath. Let's read out the chapter. The opening conversation, Maya or सेवन के बारे में. सेवन का रियल नेम निशाद है, जो कि 7 ईयर्स ओल्ड है. और एज ही वॉक बैक टूवर्ड्स द क्लिनिक, जब वो क्लिनिक की तरफ वापस क्लिनिक की तरफ लौट रहे थे, सो सेवन बोलता है ही डजंट लुक एनीथिंग. तो वो निशाद के बारे में बात कर रहे हैं कि वह व्यक्ति तो बिल्कुल ही डजंट लुक एनीथिंग लाइक अ मॉन्स्टर, कि वो मॉन्स्टर की तरह तो नहीं लगता है. मॉन्स्टर मीन डेविल. And but did you see how thin he is? पर आपने देखा वो कितना ज़्यादा पतला है. Maybe he is a very poor. शायद वो बहुत ज़्यादा poor है. And can't afford to eat. और न ही वो afford कर सकता है खाना. He can't be poor if he is a crook on the run. मुझे नहीं लगता कि वो poor है अगर वो एक criminal है. Crook mean criminal. So I told him, मैंने उसे कहा, he is probably got millions of rupees stashed away somewhere in that room. So मुझे ऐसा लगता है कि उसने शायद बहुत सारे पैसे, लाखों रुपए ले रखे हैं और उसने अपने किसी कमरे में वहाँ छुपा रखे हैं. Stashed away mean छुपा कर रखना. Hidden safely. Do you really think he is a criminal? क्या आपको really लगता है कि वो criminal है? Maya, निशाद पूछता है. He doesn't look like one. वो वैसे क्रिमिनल की तरह नहीं लगता है. निशाद look doubtful. निशाद को बहुत ज़्यादा डाउट होता है. Of course he is one, seven, I said. And he certainly isn't starving. और मुझे नहीं लगता कि वो भूख, उसे खाना नहीं मिल रहा है और उसे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है या वो भूख से मर रहा है. Mr. Mehta told us that Ramesh bring his meals up from the restaurant downstairs. कि रमेश उसका लिए जो downstairs पर restaurant है वहाँ से उसके लिए खाना लेकर आता है. But Maya, Mr. Mehta told us he doesn't work anywhere. But Maya, मुझे कहा है Mr. Mehta ने कि वह कहीं काम नहीं करता है. So how can he possibly have money to pay food? तो फिर उसके पास पैसे कहाँ से आते हैं खाने के लिए, पे करने के लिए? निशाद ने यही कहा. Exactly, I explained. He must have lots of money hidden somewhere. मुझे लगता है उसने बहुत सारा पैसा इकट्ठा छुपा रखा होगा कहीं. Maybe in that trunk, या तो उस ट्रंक में जो उसके वहाँ पर उसके रूम में है, in his room. It's probably full of silver, gold and jewels. और उस ट्रंक में बहुत सारा सिल्वर, गोल्ड और ज्वेल्स, ज्वेलरी भी हो सकती है. What rubbish! ये क्या फालतू बातें, nonsense. निशाद interrupted. निशाद बीच में बोला.
आई नो आई एम राइट, मुझे पता है मैं सही हूँ। स्टॉप इट, आई टोल्ड हिम, मैंने उसे कहा था। बाय द वे सेवन, डिड यू सी हिज स्कार्स, क्या तुमने उसके फेस पर जो स्कार्स हैं, स्कार्स मतलब मार्क्स, जो उसके फेस पर मार्क्स हैं, तुमने वो मार्क्स देखे? स्कार्स मीन मार्क्स। तो क्या पूछती है उससे निशा से, क्या उसने आप उससे उसके फेस पर जो मार्क्स हैं आपने देखे? आई कुडंट, मैं नहीं देख पाया, इट वॉज टू डार्क, बहुत ज़्यादा अंधेरा था। बट आई बैट ही गॉट देम ड्यूरिंग ए शूट आउट विद द पुलिस और समथिंग, पर मुझे लगता है कि उसने ये जो शूट आउट किया होगा पुलिस ने उसको पकड़ने के लिए, उस वजह से उसको ये मार्क्स वहीं से मिले होंगे। मम्मी टोल्ड अस, मम्मी बताती है क्वाइट क्लियरली, देवर बर्न स्कार्स, वो जलने के निशान है। निशात सेड फर्मली, निशात स्ट्रांगली इस बात पर बोलता है। परहैप्स द पुलिस हैड टू सेट हिज हाउस ऑन फायर टू फोर्स हिम आउट, आई सजेस्टेड सेवन, लुक अनश्योर, तो वो बोलता है शायद पुलिस को उसे घर से बाहर निकालना होगा, तो उन्होंने उसके घर को आग लगा दी ताकि वो घर से बाहर आ सके। आई सजेस्टेड सेवन, लुक अनश्योर, लेकिन सेवन इस बात पे इसे सर्टन नहीं था, उसे इस बात पर विश्वास नहीं हुआ। ऑन द मंडे फॉलोइंग ममाज बर्थडे, सेवन वेंट अलोन विद हर टू द क्लिनिक एट गिरगम, एज आई वॉज स्पेंडिंग द इवनिंग विद अ स्कूल फ्रेंड व्हेन दे रिटर्न, निशा टोल्ड मी ही हैड बीन टू सी मिस्टर नाथ एंड आई फेल्ट मोस्ट अनॉयड दैट आई हैडन बीन देयर। सो ऑन द मंडे फॉलोइंग ममाज बर्थडे, ममा का बर्थडे था सोमवार को, और सेवन अकेला ही वेंट अलोन विद हर टू द, उसके साथ अकेला ही उनके क्लिनिक चला गया एट गिरगम, जो कि गिरगम में है। As I was spending the evening with a school friend, और मैंने अपना टाइम अपनी फ्रेंड के साथ, स्कूल फ्रेंड के साथ स्पेंड किया। When they returned, जब वो वापस आया, निशा टोल नहीं, निशा ने मुझे बताया, he had been to see Mr. Nath, उसे मिस्टर नाथ से मिलने गया था वो। And I felt most annoyed, तो मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, annoyed मतलब गुस्सा आना, I hadn't been there, कि मुझे तो मौका नहीं मिला, मैं उसके साथ नहीं जा पाई और मैंने उसे नहीं देखा। Seven had been quite upset about Mr. Nath's gaunt appearances and was sure that he was starving. He told me that he had knocked loudly on Mr. Nath's door that evening and said, Open the door quickly, Mr. Nath. तो सेवन ने कहा, Mr. Nath had been quite upset, वो बहुत ज़्यादा दुखी था। और मिस्टर नाथ गॉन्ट अपीयरेंसेस, किस वजह से? क्योंकि मिस्टर नाश की, नाथ की जो गॉन्ट अपीयरेंसेस, गॉन्ट मतलब वेरी थिन, वो बहुत पतला था, उसकी जो फिजिकल की वो बहुत वीक था। और सेवन को ये विश्वास था कि मिस्टर नाथ को खाने अच्छे से नहीं मिल रहा है और वो इस वजह से बहुत वीक होता जा रहा है। ही टोल्ड मी, उसने मुझसे कहा, दैट ही हैड नॉक्ड लाउडली ऑन मिस्टर नाथ डोर, कि उसने जोर से दो दरवाजा खटखटाया मिस्टर नाथ का, और उसने कहा, सैड ओपन द डोर क्विकली, फटाफट दरवाज़ा खोलिए मिस्टर नाथ, द मैन हैड ओपन इट एंड आस्क्ड हिम, और मैंने पूछा, फटाफट गेट खोला और पूछा, लॉस्ट अनदर मार्बल, क्या तुम्हारा फिर से कंचा खो गया, स्टोन जो खेलते हैं बच्चे, तो क्या तुम्हारा फिर से कंचा खो गया, तुम उसे खोजने मेरे यहाँ आए हो मिस्टर नाथ, ऐसा पूछता है उससे। ही हैड ऑब्वियसली रिकॉग्नाइज माई ब्रदर, उसने मेरे ब्रदर को अच्छे से पहचान लिया, रिकॉग्नाइज मतलब न्यू, पहचानना। नो सर निषाद, He had taken the man's hand in his own and thrust a bar of chocolate into it. So बोला, नहीं निषाद, उसने तो मेरे मिस्टर नाथ का हाथ अपने हाथ में लिया और थ्रस्ट ए बार ऑफ चॉकलेट इनटू इट, और उसे एक चॉकलेट दिया, चॉकलेट बार उसने उसे पकड़ा दिया। डिड यू पीक, गेट अ चांस टू पीक इनटू द ट्रंक, क्या तुम्हें मौका मिला उसके ट्रंक में देखने का, पीक मतलब लुक, तुम्हें क्या मौका मिला उसके ट्रंक में देखने का, सेवन ने कहा। आई आस्क्ड, निशात लुक डिसअपॉइंटेड, निशात को बहुत ज़्यादा बुरा लगा। ही डिड नॉट इवन आस्क मी इन, इस वन उसने तो मुझे अंदर आने के लिए भी नहीं बोला। ही सैड, देन ही स्माइल्ड, और वो फिर से हंसता है। बट आई डिड फाइंड आउट समथिंग, लेकिन मैंने वहाँ कुछ देखा। माया, आई वेंट डाउन टू रेस्ट्रो, मैं उस रेस्ट्रो में गया, वेयर रमेश वर्क, जहाँ रमेश काम करता है, एंड टॉक टू हिम, और उससे बात की। गुड फॉर यू, ये तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है मिस्टर डिटेक्टिव, आई सैड पैटिंग हिम ऑन द बैक, और मैंने उसकी पीठ थपथपाई। आई होप यू क्वेश्चन हिम प्रॉपरली, मुझे लगता है आपने उसे अच्छे से क्वेश्चन किए हैं।
सेवन लुक प्लीज, सेवन बहुत ज़्यादा खुश हुआ. रमेश टोल मी दैट, रमेश ने मुझसे कहा, ही टेक्स्ट टू मीज फॉर मिस्टर नाथ, वो मिस्टर नाथ के लिए दो बार खाना लेके जाता है, एवरी मॉर्निंग एंड इवनिंग, इवनिंग में और मॉर्निंग में, एंड टू कप्स ऑफ टी, वन इन द मॉर्निंग एंड वन इन द आफ्टरनून, एक बार मॉर्निंग में और एक बार नून टाइम में. सो रमेश सेज, रमेश बोलते हैं, ही इज़ नॉट वेरी पर्टिकुलर अबाउट व्हाट ही ईट्स, वो बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर नहीं है कि उसे क्या खाना है. ही ईट्स, इट इज़ ऑलवेज द सेम फूड, वो सेम फूड ही खाता है, टू चपातीज खाता है, सम दाल एंड अ वेजिटेबल. मिस्टर नाथ पे कैश एंड टिप्स वेल, इवन वो उसे अच्छे से पेमेंट भी पूरा देता है कैश में और टिप्स वेल, और उसे साथ में टिप्स भी देता है. रमेश टोल मी समथिंग वेरी स्ट्रेंज, रमेश मुझे थोड़ा अजीब बातें बताता है उसके बारे में, सेवन एंड सेवन बताता है. ऑलमोस्ट एवरी संडे, हर संडे को ही कैरीज टू लंचेस टू मिस्टर नाथ रूम, वो दो लंच लेके आता है मिस्टर नाथ के रूम में. द सेम मैन इज़ विथ हिम ईच टाइम, और ये सेम मैन उसके पास हमेशा होता है. ही इज़ अ टॉल फेयर स्टाउट, वियर्स स्पेक्टिकल्स, और वो लंबा सा टॉल स्टाउट मतलब स्ट्रॉन्ग, वियर स्पेक्स, और उसने चश्मा पहन रखा है. रमेश सेज हिज विजिटर टॉक्स अ लॉट, उसका विजिटर बहुत बातें करता है, अनलाइक मिस्टर नाथ हु हार्डली स्पीक, लेकिन मिस्टर नाथ तो बहुत कम बातें करते हैं. वेल डन निशाद, आई टोल्ड हिम, मैंने उसे कहा, नाउ डैड वी हैव मेड सम प्रोग्रेस विद आर इंक्वायरीज, तो हमने अपनी इंक्वायरीज में थोड़ी बहुत प्रोग्रेस की है. वी विल हैव टू सॉर्ट आउट ऑल द फैक्ट्स लाइक एक्सपर्ट डिटेक्टिव, सो डैट वी कैन ट्रैप द कुक, सो हमें सारी फैक्ट्स को सॉर्ट आउट करना पड़ेगा, नोट डाउन करना पड़ेगा, एनालिसिस करना पड़ेगा, जिसे एक्सपर्ट डिटेक्टिव करते हैं, सो डैट वी कैन ट्रैप द कुक, तो हम अपने जो वो क्रिमिनल है उसको ट्रैप कर सकते हैं. हाउ डू यू गो ऑन माया, तुम कैसे ऐसा सोच सकती हो, सेवन साइड, सेवन ने बोला गुस्से से. हाउ कैन यू पॉसिबली इमेजिन ही इज ए क्रुक, और तुम ऐसा कैसे इमेजिन कर सकती हो कि वो एक क्रुक है, कोई क्रिमिनल है. ही लुक्स सो ऑर्डिनरी पर्सन, वो तो बहुत ऑर्डिनरी पर्सन लगता है. क्रिमिनल्स कैन लुक क्वाइट ऑर्डिनरी, क्रिमिनल्स भी ऑर्डिनरी दिख सकते हैं. स्मार्टी, आई रिटॉर्टेड, मैंने उसे कहा, रिटॉर्टेड मतलब गुस्से से जवाब देना. डिड यू सी द पिक्चर ऑफ द हैदराबादी हाउस ब्रेकर इन द पेपर यस्टरडे, क्या तुमने हैदराबादी हाउस ब्रेकर की पिक देखी न्यूज़पेपर में. ही लुक लाइक एन ए मैन ऑन द स्ट्रीट, वो सिंपल मैन लगता है. निशाद लुक डाउटफुल, निशाद उसकी तरफ डाउट के साथ देखता है. द मानसून ब्रॉक द नेक्स्ट डे, और नेक्स्ट डे मानसून रेनी सीजन आ गया. डार्क क्लाउड्स अकम्पेंड बाय ब्लाइंडिंग फ्लैशेस ऑफ लाइटनिंग एंड रोरिंग रोल्स ऑफ थंडर बर्स्ट विद ऑल देयर फ्यूरी, फ्लडिंग द स्ट्रीट्स विद अ हैवी डाउनपोर. स्कूल वाज टू हैव रीओपन्ड आफ्टर द समर हॉलीडेज, बट नो ट्रैफिक कुड मूव थ्रू द फ्लडेड रोड्स एंड देयर वॉज एन अनएक्सपेक्टेड हॉलीडे. तो अगले दिन बारिश आ गई, साथ में स्काई में डार्क क्लाउड्स, बहुत सारे क्लाउड्स थे, साथ में उसके साथ ब्लाइंडिंग फ्लैशेस मतलब बिजली भी बहुत ज़्यादा चमक रही थी. रोरिंग रोल्स ऑफ थंडर बस, साथ में बादलों की भी बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी. थंडरिंग ऑफ रोरिंग रोरिंग रोल्स ऑफ थंडर मीन थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स, बादलों के गरजने की आवाज़. सो विद ऑल देयर फ्यूरी, और ये सब कुछ बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आ रहा था वहाँ पर, और ऐसा लग रहा था कि फ्लडेड द स्ट्रीट विद अ हैवी डाउनपोर, और पूरी स्ट्रीट्स में पानी भर गया था, मतलब बाढ़ सी आ गई थी सड़कों पर. स्कूल वाज टू हैव रीओपन्ड आफ्टर द समर हॉलीडेज, और स्कूल खुलने वाले थे समर हॉलीडेज के बाद. बट नो ट्रैफिक कुड मूव थ्रू द फ्लडेड रोड, लेकिन कुछ भी जो व्हीकल्स हैं, ट्रांसपोर्टेशन है, वो नहीं जा पा रहे थे रोड पर, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी था रोड्स पर. देयर वॉज एन अनएक्सपेक्टेड हॉलीडे, और गवर्नमेंट को हॉलीडे डिक्लेयर करना पड़ा. अनएक्सपेक्टेड हॉलीडे उन्हें मिला. आई थॉट आई हैड स्पेंड द टाइम यूजफुली, और मुझे लगता है कि मैं अपना टाइम बहुत यूजफुली स्पेंड करूँगा. आई सेट माई डेस्क, और मैं अपनी डेस्क पर बैठा इन आर बेडरूम विद अ शीट ऑफ पेपर बिफोर मी, और मेरे सामने एक बड़ा सा शीट ऑफ पेपर रखा था.
तो हमने इस कहानी में देखा माया और सेवन जो कि बहुत एक्सपर्ट डिटेक्टिव्स हैं और वो एक सस्पिशियस कैरेक्टर के बारे में सारे फैक्ट्स सॉर्ट आउट करते हैं ताकि वो उसके बारे में और जान सकें और वो सारे फैक्ट्स को जानने की कोशिश करते हैं और वो उन्हें लगता है शायद वो कहीं क्रिमिनल ना हो और ये पर्सन मिस्टर नाथ है और मिस्टर नाथ का ही ट्रीटमेंट उनकी मदर के अंडर में चल रहा है जो कि एक डॉक्टर है और वो मिस्टर नाथ के बारे में बहुत कुछ फाइंड आउट करते हैं कि उनके यहाँ कौन खाना लेकर आता है, उन्हें किस तरीके से वो टिप्स देता है और उसका डाइट क्या है और वो उसके बारे में सारे फैक्ट्स को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं।